हेलो हाय नमस्कार जय जगन्नाथ गुड मॉर्निंग समस्त को लीजा प्लस को आपण मन को बहुत बहुत स्वागत। प्लीज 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 वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिंतु जल्दी जल्दी जाके बेल आइकन ने क्लिक कर दिंतु और मो चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। तो चलु काम स्टार्टिंग हो गई सकाळ मो गाधे खादे ड्रेस एगुड़ा सब बस कौन बापी ब्रश भी करना किसी करना खेल चलती एबे हेलो ईश्वर केतरा ट्यूशन बुझे चल ब्रश कर ट्यूशन दे चल चल चलो केतरे चल के ना मिनिट्स कौन स्कूल ले करियो घरे करियो ईशु टिके हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कह देलु कैमरा को ईशु ईशु हाय फ्रेंड करे वर्तमान टाइम ही आसिकी हे सकाळ 8टा तो एबे गाधे बदे फ्रेश हे ठाकुर पूजा प्राय काम सब सरी गलानी एबे चलंतु किचन को जिबा किचन में चाय दियो अभी को चाय दियो चाय टिके बनी तो फाइनली देखि पड़थे चाटा बसई देछि रेडी कर देछि आ इठा भोगटा देथि ठाकुर को एठी थुआ हेछि फल टिके काटिकी चाटा पी दबा तब देखिबा गुड मॉर्निंग यारा हाय फ्रेंड्स को देबा एमनी दे हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग चलो ए ब्रश करियो इसको ई कर देखा खाइबी तो वर्तमान ईशु खाइबे खाइबा रेडी हो क्षीर छतुआ बिस्किट खाइब तो खुआई दबा तार मोटू पतलू लगे से खाइब टीवी ऑन है माने केवल मोटू पतलू फ्रेंड्स फाइनली पुआ खाई खुआई सारे तो आपण मैंने भावुवे मुझे कहली मो वीडियो वीडियो आउ कि माने आपण को किसी इंट्रोड्यूस करनी माने मु आम किए रोचु आम फैमिली मेम्बर आमर किए अच्छा कौन कौटी रोचु कि कौन एसबू जहाँ भी आपण मानक धीरे धीरे एसबू आपण मानक जनइबी प्लीज प्लीज आपण मैंने लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलें। तो फाइनली मेरा टाइम आसिक हो गला 10टा आ खरा तो पूरा प्रबल जोर से खरा हो प्रबल खरा देखो बाहर को चाहे होनी एत जोर से खरा खावा पीवा सकाल सरीगला एवं खाली रोसई टाइम जे कौन रोसई बास करवा मोर काल अमूल से मोर काटे आ कौन खबर कौन कर
हेलिकॉप्टर आछी आ तुम सांग कुआडे गले ईसुमान दुकान जाइए कौन दुकान खोले बेपार करिया ना कौन अंकल दुकान को जाइए माने तार कौन हे अंकल सी कौन डाकुची सी कौन डाकुची अंकल को ईसु और कौन खबर जी बात केमती अच्छा वाला जंग देखु जा या मामूली या मारा ये अमूल्य और आज कौन रोसई हम भात डाली कोबी बंधा कोबी आलू कषा कंचा कदली आलू सोरिष मसला देखिए भजा तुम उड़ीला बर्तमान पे हेलिकॉप्टर मु एथरे बसिकी भाबुची दिल्ली आड़े टिके पळै जुई तळ को जासे जुई दिल्ली जाओ बसिकी जीव दिल्ली के मु सब अरे अपन रिमोट पाउनी जुई धा ए जुई एरा स्टार्ट मार ए सेटा टिके सेटे रख त मु टिके जाउची रेडी हे के दिल्ली जीबी तो जुई जाउची इस उड़ीबा इस करंट अछि करंट अछि सेटा चालीबनी ए दी जण हाय को इसुमान अंशुमान हाय को इसु जुई जाई जुई अमेरिका जाउची अरे वाह ए जुई छाड़ दे से उड़ीबो ए रुहा में ताको रखड़ी हम दिल्ली जेबी तू एटा ना चाहि ताते छी हां एटा आ से इसु हमर बच्चा पाटी माने वर्तमान हेलिकॉप्टर उड़ाया रे व्यस्त अछंती तळे जोई मजा हैप्पी प्रपोज डे आइलर को भलो इस धरि के आस्तबो कहितबी केदा इशु आसरे हाय इशुमान दौड़ी दौड़िया वर्तमान पे कली लगी गले पिला माने संभाळिया पड़िबो चलंतु जिबा कौन कर देखा गोटे पिलार ये मोबाइल क्लास चली साउंड हो से पिला जाइए अमेरिका जीव बोली हेलिकॉप्टर पहुँचला केमती हाँ अरे हेलिकॉप्टर भांगीदेल मुझे जाता दिल्ली बहुत दुष्ट पिला गुड़ाक हेलिकॉप्टर भांगी देले मोटे दिल्ली जाता दिल्ली जाता केमी जीवी एना टे देखीदेव तू तो डाकिलु ईशुआ देखिबु से दिन धरबनी हाँ वर्तमान हेलिकॉप्टर को भांगिकी रखीदे पिला कौन सी जिनस गोटे रखी पारना हेलिकॉप्टर सजड़ा हेले आपण मैंने देखिए मुझे दिल्ली जी टे बुलिया बस एकुटिया जी खाली 3-4टा लगेज बैग आ मौसा दुकान को आम घर पाखे गोटे स्टेशनरी दुकान ये पाखे एम सब कुआड़े पलैबे दौड़ी दौड़ी आम चलो फलो कर कुआड़े कले दौड़ी काले फ्रुटी ठंडा फंडा कौन पीदे आमको देवी आम चलो उड़ी जा आम चलू जोई मान नंबर सब आगुआ आसिक कौन कर
हाय कुमुदिनी ए ब्लॉग हाय तम भाई एडा होची हमर कुमुदिनी दरकार एडा हमर ई पटिया स्टेशन रोड रे आउ भला आकर से चूड़ी कलेक्शन बहुत भला आउ आसीबे दुकान को कार को दरकार अछि न पई तमर दुकान रो ब्लॉग होची तमर वायरल हबो दुकान ना एबे नाही बंद करो मगर हेबे नाही साड़ी भी नी तमर तम हां भल लागुची यार तो बड़ साइज नाही ए चूड़ीटा बहुत भल लागुची किंतु आर साइज नाही मो पई नबा पई बड़ साइज नाही एटा किंतु बहुत भल लागुची एटा भी मते बहुत पसंद थिला हां एटा भी बहुत पसंद थिला जे तार भी बड़ साइज नथिला आंको पाखरे एटा छोटो साइज होला ओ एटा एमती सेट हे केसची बड़ा लागुची रे जुई ना किंतु बड़ साइज और कहबा तुम बड़ साइज जान ए संडा उठे मैं यार बड़ साइज जान ए इसो संडा मेरेबो ए ए चूड़ी रे बड़ साइज जान ना कुमु बड़ साइज नहीं ए चूड़ी मस्त लागुची और बड़ साइज किंतु नहीं म साड़ी मैचिंग न रोना साड़ी मैचिंग कोड है कि एटा हबनी एटा को असेटा छोटो साइज हबनी आउ तो प्राय सब आंकटो ए चूड़ी गुडा नै सरलेनी एते चूड़ी गुडा कोन नै एटा उटे नै तले एटा ओ दिबा चलो पुनी आसीबा कुमो दुकान को चलो जिबा बे जाती अरे लीजा खाए तो भाई कमेंट अच्छा टिके को हां हां कौन के देखियो अच्छा हां के अच्छा टिके मास्क खोली करथिला समझ जानियो तो मास्क के देख छिडाउ न तो देख छिडाउ से कोइले तब तो आगो कौन के अच्छा कोन बुझी कोन रहि दिया हो एमि तो अच्छे हो जे बहुत दुकान रे टिके देखि देबे एटा हमर दुकान को किसी बिक्री नहीं कंधमाल दुकान बुझला काई बिक्री नै माने डेली आसिक नै जे तो बिक्री नै ओहो केमति सेटा इंप्रूव हो सेटा मजाडी गीत बोली बोली कोजाडी बोलु ना गोटे टिके जस्ट झलक दे छ तापर आ गोटे दिन भल से बोलबो टिके गोटे झलक झलक हां टिके गोटे बोलो श्रावण गुड गाय दे हां जैसे श्रावण ठीक है बढ़िया हां बढ़िया शेष श्रावण पूर्वा पवन कही जाए माझिरे झुरे गाई पुराण श्याम की मुखेता मन जाने ना से ये पर एठी पुनी आपणार किए तार परबास पुणी काहीं अबा निज घर कहरे माझी किए बाजी बुझे तार मन भोला पीही हेला बाम झुरे जाई पुराण माझी रे
क्लैप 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 पूरा बढ़िया बोलछन्ती मौसा हमर हिंदुस्तानी शिखिछि ना ये हम मौसा हाँ। तो आज गीत सुनिले केमती लागुची पूरा बढ़िया बोलछन्ती मझे मझे आसे मौसा गोटे गीत बोलिए गीत शुणवे आ मौसा तो बढ़िया बढ़िया कथा कहती आम केत फांका टाइम आसिक मौसा सहित कथा बाय बाय এইটা হচ্ছে ଆମ ଘର ଫ୍ରଣ୍ଟରେ ଏଇଟା ହଉଛି ଟେନିସ୍ ଫିଲ୍ଡ ଏଠି ପିଲାମାନେ ସବୁ ଟେନିସ୍ ଖେଳନ୍ତି ଆଉ ଏବେ ଆଜି ଖେଳିକି ପଳେଇଲେଣି ସକାଳୁ ଏବେ ତ 12ଟା ବାଜିଲାଣି ନା କେହି ନାହାନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଫିଲ୍ଡଟା ଏତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛି ଏଠି ସବୁ ଗଛ ଲାଗିଛି ଆମ ଏଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ବାଟଟା ଆମେ ଘରକୁ ଯାଉ ଏବେ ଆଜି ସେ ବାଟରେ ପୁରା ଷଣ୍ଢ 2-3ଟା ଛିଡ଼ା ହେଇଯାଇଛନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ପଡ଼ିଆ ଭିତରେ ବସିକି ଯାଉଛୁ ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ଫିଲ୍ଡ ପୁରା ଏଇଟା ପୁରା ଟୋଟାଲଟା ହେଉଛି ଫିଲ୍ଡ ଆଉ ଏଇଟା ପୁରା ଆମ ଘର ଫ୍ରଣ୍ଟରେ ଏ ଫିଲ୍ଡଟା ଏପଟେ ଯାଇକି ଆମେ ଘରକୁ ପଳେଇବୁ ଆଉ तारासा कुत्ता ब्रुजा ପ୍ୟାରାସା କହିକି ମନ୍ଦିରରେ मब्रुजा ये ଫାଇନାଲି ଆମେ ଘରେ ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଗଲୁ ସବୁ ये ला मोर कुकुला ब्लूजा ये देख एटा बहुत दुष्ट खाली असना करिवो सब बेले ये हला कुया हला ब्रुजोटा ए ब्रुजो ब्रुजो कथा मानुनी किछि हसी देलु ब्रुजो ब्रुजो हसे ए ब्रुजो हसे स्माइल ए हसे वेरी गुड स्माइल ओ येडो ना कैमरा लुक दे ब्रुजो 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 कथा शुणुनु कौन कैमरा लुक दबु कि नहीं लुक दे वेरी गुड हाउ जाऊँ घर को तू कथा शुणुनु बाय अरे दुष्ट मड खाइब मड कौन कौन हाँ लेट्स सी द बुरुसट गाई स्लीपिंग स्लीपिंग किसी काम नहीं एवरी टाइम स्लीपिंग स्लीपिंग सी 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 कुह कि सब फोन देखुच এই লোক ପାଇଁ ମୋର ରୋଷେଇ ଡେରି ଏ ମଣିଷ ଜୀବନଟା ଗପ ସପ କରିକି ଆଜି ପୁରା ଡେରି ଆଉ କ'ଣ ଇଏ ଆମର ଜୁହି ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଇସୁ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ଅଂଶୁ ଇଏ ହେଉଛି ଆମର ସୋନି ଯିଏକି କହିଛନ୍ତି ମୋ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କରିଦେବେ ଆଉ କ'ଣ ଜୁଇମାନର ଗୋଟେ ଦିନ ଆପଣଙ୍କୁ ଜୁଇମାନର ଡ୍ୟାନ୍ସ ଦେଖେଇବି ଭାଇରାଲ କରେଇବି ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ବହୁତ ଭଲ ଗୋଟେ ଡ୍ୟାନ୍ସର ଆଗକୁ ହିରୋଇନ୍ ହେବାର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଅଛି ଆଉ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଅପେକ୍ଷାରେ ତାଙ୍କ ମାମା ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି ଦୌଡ଼ିଛନ୍ତି ବାଇ ବାଇ କରିକି ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ତାଙ୍କ ମାମା ଘରକୁ ପଳେଇଛନ୍ତି ଆଉ ଏଠି ତାଙ୍କର ସୁପୁତ୍ରୀ ଇଏ ତାଙ୍କର ସୁପୁତ୍ର ଆଉ ଇଏ ଆମର ସୁପୁତ୍ର ସିଏ ଆମର ବଡ଼ ସୁପୁତ୍ର ଏତିକ ଏମାନେ ଏଇଠି ଅଛନ୍ତି ଆଉ ଏବେ ଏତେ ଜଲ୍ଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିବିନି କିଏ କ'ଣ ଆମେ କିଏ ସିଏ କିଏ ଜାଣିଥାନ୍ତୁ ଆମେ ସବୁ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ରିଭିଲ୍ କରାହେବ କିଏ କ'ଣ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ବଚ୍ଚା ପାଟି ତାଙ୍କର ଖେଳୁଥାନ୍ତୁ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ରୋଷେଇ କରିଦେବା ସଙ୍ଗିନୀ ସକାଶେ ଆଜି ସବୁ ଡେରି ମୁଁ କେତେବେଳୁ ରୋଷେଇ ସରନ୍ତାଣି ଯାଇକି ଗପସପ କଲି ଗପସପରୁ ଦୋକାନକୁ ପଳେଇଲୁ ଦୋକାନରୁ ଯାଇକି ମଉସା ସାଙ୍ଗରେ ଭିଡ଼ିଓ କଲୁ ଏମିତି ଆସୁ ଆସୁ ପୁରା ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାଣି ତ ଦେଖିବା ଆଉ ଏବେ ତ ଆଉ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ କରିହେବନି ପୁରା ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାଣି ରୋଷେଇ କରିବା ଛୁଆ ପିଲା ଗାଧେଇବେ ତାପରେ ଖାଇବା ପିଇବା ତାପରେ ଆଉ କାମ ଅଛି ଆଉ ବାଏ କରିଦିଅ ସମସ୍ତେ प्लीज जाइए बेल आइकन को क्लिक करके मो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देवे ब्लॉग को एंड करके नमस्कार जय जगन्नाथ बाय।